और यहाँ पे नाले की सफाई न होने के कारण ये पानी ओवर हो गया था और तमाम अगल बगल लोगों के घर में घुस गया था पानी, जिसकी वजह से सारे लोगों को बहुत नुकसान हुआ है। और यहाँ पे साफ सफाई के नाम पर कुछ भी नहीं होता है। आप अगल बगल जाकर देखिए, बगल में ही आपके देखिए एक कम से कम 3-4 महीना हो गया है, सारे नली का ईटा उखाड़ के, गली का ईटा उखाड़ के वहीं पे छड़ा हुआ है। पूरा त्यौहार बीत गया, ईद बीत गई, रमजान बीत गया, लेकिन कोई को सुनने वाला नहीं है। और हमने चेयरमैन साहब को भी दिखाया था। चेयरमैन साहब एक बार मोबाइल यहाँ पे मुशायरा हुआ था, उसके लिए आए थे, तो हमने चेयरमैन साहब को दिखाया था कि भाई इस तरह से केबल फैला रहेगा, सारा रास्ता इस तरफ होता है, कभी आना नहीं, और सारे गली में इसी तरह से केबल निकाल के छोड़ा हुआ है। इस तरह से हम लोग बहुत परेशान हैं। दिखा दो। ये मानसून की पहली बारिश थी और रात से लगातार 2:30 बजे से बारिश लगातार मुआजम बारिश हो रही है। और सिर्फ जमालीपुरा नहीं, शहर के बहुत इलाकों में बहुत पानी जल जमा हो गया। उसके लिए निपटने के लिए हमने टीम बनाई है और हर जगह लगे हुए हैं। जैसे हमें सूचना मिली कि जमालपुरा में पानी का जल जमा हो गया है, गली में अंदर कहीं नहीं है जल जमाव है, मगर यह कि बंदे के किनारे जल जमाव, रेगुलेटर में कुछ बाधा उत्पन्न होने की वजह से वो पानी का जल जमा हो गया था। रेगुलेटर से बाधा को दूर कर दिया गया है और वहाँ पर नियमित कर्मचारी लगा दिए गए हैं कि हमेशा रेगुलेटर को साफ रखें, पानी का जल जमाव नहीं होगा। और हमने जनता से भी अपील की है कि आप कूड़ा करकट को नालियों में न फेंकें।